मैं हूँ पूरे दुनिया का राजा जापान की ट्रेन। और बेटा मैं हूँ इंडिया का किंग सबसे फेमस ट्रेन राजधानी एक्सप्रेस। तो चल देखते हैं किसमें है कितना दम। लेकिन पहले वीडियो को लाइक करो नहीं तो इंडिया की बेइज्जती हो जाएगी। मैं जापान से हूँ और तू कहाँ से है? बेटा मैं तो इंडिया से हूँ। बेटा मैं हूँ दुनिया का सबसे तेज ट्रेन जो चलती है 280 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। ओ बेटा अपनी औकात में रह के बोल। मैं इतना ताकतवर हूँ कि मेरा इंजन देता है 8000 हॉर्स पावर की ताकत और मेरी टॉप स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा। तो बताओ कौन जीतेगा, जापान या इंडिया?